हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स, हैप्पी न्यू ईयर। आप सबको नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। नए साल आपको बहुत सारी खुशियां लेकर आए। तो फ्रेंड्स, आज मैं हेल्दी टेस्टी चिकन सूप की रेसिपी आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूं। तो फ्रेंड्स देखिए, इसके लिए मैंने ये चिकन लिया है। चिकन को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। तो फ्रेंड्स, अब दूसरी तरफ मैंने एक कढ़ाई में 1 चम्मच ऑयल लिया है। ऑयल को मैं गर्म कर लूंगी और इसमें डाल दूंगी एक तेज पत्ता। और फ्रेंड्स, जो चिकन मैंने लिया था उसे मैं इसमें डाल दूंगी और चिकन को रोस्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर चिकन को हम इसमें रोस्ट करेंगे चलाते हुए, और इसे तब तक रोस्ट करेंगे जब तक चिकन का कलर जो है वो चेंज ना हो जाए, चिकन वाइट ना हो जाए। तब तक हम इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो इसे चलाते रहना है, नहीं तो चिकन जो है वो नीचे चिपक जाएगा। तो देखिए, मुझे लगभग 2 मिनट हो चुके हैं चिकन को रोस्ट करते हुए, और चिकन जो है वो रोस्ट हो चुका है। तो अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूंगी। और चिकन को ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। तो फ्रेंड्स देखिए, चिकन ठंडा हो चुका है। अब मैं चिकन को अलग कर दूंगी और इसके बोन जो है वो अलग कर दूंगी। देखिए फ्रेंड्स, एक फोक की सहायता से मैं यहाँ पे मैंने चिकन को अलग कर दिया है। तो फ्रेंड्स, उसी कढ़ाई में मैंने 1 चम्मच ऑयल और लिया है। और फ्रेंड्स, अब मैं इसमें कुछ खड़े मसाले डाल दूंगी। खड़े मसालों में मैंने फ्रेंड्स जीरा, दालचीनी, 2 लौंग और 4-5 काली मिर्च के दाने लिए हैं। इन्हें अच्छे से इसमें रोस्ट कर लेंगे। और फ्रेंड्स, इसमें अब मैं प्याज ऐड कर दूंगी। और फ्रेंड्स, यहाँ मैंने 3-4 लहसुन की कलियां काट ली हैं, उन्हें भी मैं इसमें ऐड कर दूंगी। और इसे हम इसमें तो फ्रेंड्स इन्हें हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अब मैं इसमें डाल दूंगी पालक, हरा धनिया और पुदीना। तो फ्रेंड्स, मुझे पुदीने का फ्लेवर बहुत पसंद है, इसलिए मेरी हर रेसिपी में आपको पुदीना देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स, अब मैंने ये अदरक ग्रेट करके इसमें डाल दिया है। तो इसे हम अच्छे से चला लेंगे। और फिर इसमें मैंने ये देखिए काले चने भिगोए थे, वो डाल दिए हैं इसमें। और फ्रेंड्स देखिए, इसमें मैंने टमाटर डाल दिए हैं। इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसमें डालूंगी लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। तो फ्रेंड्स, इसमें आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे बच्चे सूप पियेंगे इसलिए मैं इसमें हरी मिर्च का यूज नहीं कर रही हूँ। और अब इसमें डालूंगी टोमेटो सॉस, सोया सॉस। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, नीचे जो चिपक गया था वो सारा निकल चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसे अच्छे से पका लेंगे 1 मिनट तक। और फ्रेंड्स, अब मैं इसमें अब पानी ऐड कर दूंगी। तो यहाँ पे मैंने 4-5 कप पानी के इसमें ऐड कर दिए हैं। तो देखिए, पानी में बॉईल जो है आ चुका है। फ्रेंड्स, अब मैं इसमें डाल दूंगी जो मैंने चिकन रोस्ट करके रखा था, उसे डाल दूंगी। और इसमें डाल देंगे चाट मसाला, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, गरम मसाला। तो फ्रेंड्स देखिए, अब मैंने एक अंडा अच्छे से फेंट लिया है। मैं इसमें अंडा ऐड कर दूंगी और इसे अच्छे से चला लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा चिकन सूप जो है वो बनकर तैयार है। बहुत ही हेल्दी, टेस्टी, एनर्जी बूस्टर चिकन सूप रेडी है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।